सर्दियों में लगभग हर किसी को कोल्ड कफ का प्रॉब्लम रहता है और आज मैं आप लोगों के साथ आसान से कुछ छोटे छोटे और इजी टिप्स शेयर करूंगी। अगर आप वीडियो देख रहे हैं और आपको कोल्ड कफ की प्रॉब्लम है तो ऑब्वियसली आपने डॉक्टर दिखा लिया होगा, तो डॉक्टर का जो मेडिसिन है वो चलेगा डेफिनेटली, लेकिन ये जो घरेलू नुस्खे हैं ना, ये बहुत ही काम के होते हैं और ये बहुत ही हेल्पफुल भी होते हैं, इंस्टेंटली आपको रिलीफ भी देते हैं। तो कुछ टिप्स आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ, इनको आप ट्राई करके देखिए, आपको डेफिनेटली इनसे फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं टिप नंबर 1 की तरफ। सारा दिन में आप जितनी बार चाय पी रहे हैं उनमें अगर आप छोटे छोटे करके अदरक का जो टुकड़ा है उसको डाल दें और उसको थोड़ी सी बॉईल कर ले चाय के साथ और उसको पी ले, तो आपको इंस्टेंटली रिलीफ मिलता है। और गले में अगर आपको जलन हो रही है बहुत ज़्यादा खांसने की वजह से, तो उससे भी आपको इंस्टेंटली रिलीफ मिलेगा। ठंड में अगर आपका गला एकदम बैठ गया है और आप एकदम बात ही नहीं कर पा रहे हो और गले में बहुत ज़्यादा दर्द है, तो उस समय आप थोड़ा सा गर्म पानी लीजिए, उसमें आपको थोड़ी सी शहद डालना है और उसके साथ थोड़ा सा अदरक मिला लेना है और उसके बाद अदरक को पानी से सेपरेट कर देना है और उसी पानी से गार्गल करना है। आप इसको सारा दिन में 2 बार करेंगे तो आपका जो गला है वो धीरे धीरे ठीक होने लगेगा और गले में दर्द की जो शिकायत है वो भी धीरे धीरे कम होने लगेगी। नाक अगर एकदम बंद हो गया है और आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो इसके लिए सबसे आसान तरीका है, पानी को उबाल लीजिए। जो बॉइलिंग वाटर है, मतलब पानी को आपको बहुत ज़्यादा उबाल लेना है और उसमें आपको थोड़ा सा विक्स वेपोरब जो है उसको डाल देना है और उसके बाद भाप लेना है। नाक से और मुंह से वो जो हवा है गर्म पानी का, उसको लेना है। इससे आपको इंस्टेंटली रिलीफ मिलेगा और आपका जो नाक एकदम बंद हो गया था और आपको जो सांस लेने की तकलीफ़ हो रही थी, उससे भी आपको बहुत हद तक आराम मिलेगा। सो गाइज़, सर्दियों में अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, आपने बहुत सारे डॉक्टर्स को भी दिखा लिया है लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो ये जो नुस्खा मैं बता रही हूँ इसको ज़रूर ट्राई करें। इसके लिए आपको बर्तन में पानी लेना है, पानी में आपको थोड़ा सा नींबू का रस मिला लेना है। इसके साथ आपको लेना है थोड़ी सी शहद, थोड़े से जिंजर मतलब अदरक के टुकड़े और इसके साथ 1 या फिर 2 तेज पत्ता और दालचीनी, इतना सा ले लीजिए और उसमें डाल दीजिए। और फाइनली इसमें आपको मिलाना है थोड़े से तुलसी के पत्ते। इनको मिलाने के बाद पानी को अच्छे से उबाल लीजिए 5 से 10 मिनट। इसके बाद पानी को छान लीजिए और सारा दिन में 4 से 5 बार थोड़े थोड़े करके चाय की तरह इसको पीते रहिए। इससे आपको इंस्टेंटली रिलीफ मिलेगा और कोल्ड कफ की प्रॉब्लम के लिए तो ये एकदम रामबाण की तरह काम करता है और खांसी में ये बहुत इफ़ेक्टिव है, तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें। सर्दियों में अगर आपको बहुत ज़्यादा ठंड लग जाती है तो मार्केट में हर्बल टी मिलता है, तो हर्बल टी को भी आप पी सकते हैं हर दिन। इससे आपकी इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो बहुत इम्प्रूव होती है। तो सर्दियों में अगर आपको ठंड लग जाती है तो हर्बल टी का सेवन ज़रूर करें। एंड फाइनली गाइज, अगर आपको सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंड लग जाती है तो ये वाला नुस्खा ज़रूर ट्राई करें। दूध लीजिए, गर्म दूध, और उसमें चुटकी भर हल्दी मिला लीजिए और उसको रात में सोने से पहले पी लीजिए। इससे भी आपको ठंड की प्रॉब्लम से मुक्ति मिलेंगी और आपकी जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो इससे बहुत अच्छे से इम्प्रूव होता है। और हाँ, सर्दियों में आप च्यवनप्राश ज़रूर खाया कीजिए अगर आपकी इम्यूनिटी सिस्टम एकदम लो है, क्योंकि च्यवनप्राश बहुत अच्छा एक ऑल्टरनेट होता है और सर्दियों में आपकी बॉडी को गर्म रखने के लिए ये बहुत हेल्पफुल है। सो गाइज, ये था मेरा आज का वीडियो। सर्दियों में अगर आपको कोल्ड कफ की प्रॉब्लम है, उससे मुक्ति पाने के लिए मैंने आपको छोटे छोटे होम रेमेडीज़ बताए। ये हार्मफुल बिल्कुल नहीं है, ये सारी चीज़ें हमारे किचन में अवेलेबल है। तो अगर आपने डॉक्टर दिखा लिया फिर भी उसके बाद आपको रिलीफ नहीं मिल रहे हैं, तो इनको ज़रूर ट्राई करें और इनसे आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा। सो ये था मेरा आज का वीडियो एंड इफ़ यू लाइक दिस वीडियो देन सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड कॉमेंट, विच इज़ एब्सोल्युटली फ्री। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।